क्या आपको भी सांस लेने में दिक्कत होती है या फिर आप भी किसी सांस से जुड़ी बीमारी का शिकार हैं, जैसे अस्थमा, खांसी, लंग्स प्रॉब्लम, बलगम बनना और स्मोकिंग की वजह से सांस लेने में दिक्कत आती है? तो इस्तेमाल करें बायोकेम फर्मा का ब्रीथ श्योर। ये आयुर्वेदिक कफ काढ़ा है और बहुत ही इफेक्टिव है। इसको सिर्फ 10 ml टी स्पून और 20 ml हल्के गुनगुने पानी से दिन में 2 बार लें और असर महसूस करें। इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां और एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद हैं, जैसे कि बिम्बी, यवानी, पचाकरपूरा, अमालकी, पिप्पली, पुदीना, तुलसी, अश्वगंधा, वसाका, दारुसिता, गुग्गुल, पथा, कई दूसरी जड़ी बूटी जो आपकी खांसी को दूर करता है और शरीर को अंदर से मजबूत बनाएगा और अस्थमा से छुटकारा देगा, स्टेमिना और इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाएगा, एलर्जीज से छुटकारा देगा और लंग्स को मजबूत रखने में साथ देगा। तो आज ही ऑर्डर करें ब्रीथ श्योर इस नंबर पे 7975536716 और 8618186846 या फिर हमारे वेबसाइट से ऑर्डर करें www.biokempharma.com पर विजिट करें।